फैक्ट नंबर 1 दोस्तों, हमिंग बर्ड दुनिया का इकलौता ऐसा पक्षी है जो अपने आगे और पीछे दोनों तरफ उड़ सकता है लेकिन कभी चल नहीं सकता। नंबर 2 दोस्तों, हरियली एक ऐसा पक्षी है जो कभी जमीन पर नहीं बैठता। नंबर 3 दोस्तों, कीवी ही एकमात्र ऐसा पक्षी है जिसके पंख न होने के बावजूद भी पक्षियों की श्रेणी में आता है। नंबर 4 दोस्तों, मक्खी की उम्र मात्र 15 से 30 दिन की ही होती है। नंबर 5, क्या आप जानते हैं कि झुनझुन चींटू दुनिया का सबसे छोटा पक्षी है। नंबर 6 दोस्तों, जुगनू एक ऐसा जीव है जो बिना खाए पिए भी जीवित रह सकता है। नंबर 7 दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि बतख के बच्चे पैदा होने के 10 मिनट बाद ही आपको देख ले तो आपको ही मां समझने लगते हैं।